हेलो फ्रेंड, दिस इज़ हनी है एंड वेलकम टू माय चैनल हनी का किचन। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल बटन ऑल्सो सो दैट आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकें। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक और होम रेमेडी और रेसिपी। जैसे कि हमें पता है कि सर्दियाँ शुरू होते ही बच्चे हों या बड़े हों, नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं। रेशा और बलगम छाती पे जकड़ जाता है, जिसकी वजह से बीमार हो जाते हैं, बुखार होता है, खांसी कर कर के उल्टियाँ करते हैं। इसके लिए हम लोग बहुत ज़्यादा इंजेक्शंस लगाते हैं, एंटीबायोटिक देते हैं, जिसकी वजह से हमारे बच्चों की बॉडी इम्यून हो जाती है और वो भी अफेक्ट करना छोड़ देती है। तो बेहतर होता है कि हम होम रेमेडीज़ यूज़ करें जिसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं और ये हमारे बच्चे को अंदर से मजबूत करती है। तो मैं आज आपके साथ एक होम रेमेडी आज़मूता 100% रिजल्ट्स के साथ शेयर करने वाली हूँ और बहुत ही सिंपल, हर घर में जो अवेलेबल होती हैं इंग्रेडिएंट्स उसके साथ ये रेडी हो जाता है। इसे कहते हैं मसाला मिल्क या बेसन मसाला मिल्क। बहुत सिंपल, बहुत इजी रेसिपी है। सर्दियों के स्टार्ट में या 15-15 दिनों के बाद ये आप बच्चे को पिला दें या बड़े को पिला दें तो सख्त से सख्त जो बलगम और रेशा होता है, जो छाती में जकड़ा होता है, वो मेल्ट हो जाता है, वो ख़त्म हो जाता है, वो ड्राई होने का मौका नहीं देता है और ज़्यादा तकलीफ़देह हो जाता है। जब आपको पता है वो ड्राई हो जाता है रेशा या बलगम, तो ये मेल्ट कर देता है और बहुत ज़्यादा आपके बच्चे को अंदर से मजबूत करते हैं। तो टाइम वेस्ट किए बगैर लेट्स स्टार्ट आवर रेसिपी। काइंडली इस रेसिपी को अंडरस्टैंड करने के लिए लास्ट तक देखें सो दैट यू कैन मेक इट अवेल दिस रेसिपी एट योर होम। स्टव पे एक कढ़ाई रखी है हमने और स्टव हमने ऑन कर दिया है। 1 टेबलस्पून हमने इधर घी यूज़ करना है और इसको मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट होते ही हम यहाँ पे 2 टेबलस्पून बेसन ऐड करेंगे और इसको हमने 15 से 20 मिनट तक अच्छे से लो फ्लेम में हमने इसे पकाना है। साथ ही हम इसमें 3 दालचीनी के पीसेस, सिनेमन स्टिक्स ऐड कर लेंगे। जी 10 मिनट से हम इसे कुक कर रहे हैं और ये देखिए मेल्ट सी हो गई है। लो फ्लेम पे हम इसे कुक कर रहे हैं। अब हम इसमें स्लो मिल्क ऐड करना स्टार्ट करेंगे। 3-4 टेबलस्पून हमने ऐड करते जाना है और कुक करते जाना है। जी 15 मिनट टोटल हो गए हैं हम इसे कुक करते हुए। अब हम इसमें 1 टीस्पून टर्मरिक पाउडर ऐड करेंगे और साथ ही हम 3 to 4 टेबलस्पून जैगरीज यानी गुड़ ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं और इसको हमने 10 मोर मिनट्स कुक करना है। कंटिन्यूसली मिक्स करते जाएंगे और लो फ्लेम में हमने इन सब चीज़ों को 10 to 15 मिनट्स मोर कुक करेंगे। देखिए कितना ब्यूटीफुल सा कलर आ गया और क्या ज़बरदस्त सी सूंधी सी खुशबू उठ रही है। योर किड्स विल लव इट। जी 10 मिनट हमने इसे कुक किए और बड़ी ज़बरदस्त सी खुशबू आनी शुरू हो गई है। तो अब मैं इसमें 1 लीटर मिल्क ऐड करूँगी। जी इसे हम अब 10 मिनट्स और पकाएंगे लो फ्लेम पे। कुछ नट्स इसमें ऐड करते हैं, रफली चॉप्ड कैश्यू एंड आमंड्स फॉर एडिंग एक्स्ट्रा फ्लेवर। और इसे हम लो फ्लेम में 10 मिनट और कुक करेंगे अंटिल कि इसमें बॉयल आ जाए और मलाई ऊपर आ जाए। जी मिल्क में आ रहा है उबाल, ये देखें साइड से। तो ये जैसे ही कंप्लीट उबाल आ जाता है हमने स्टव कर देना है ऑफ और हम करेंगे इसे सर्व।
फ्रेंड, हमारा जो बेसन वाला मसाला दूध है वो बिल्कुल रेडी है। कितने सिंपल इजी वे में जो नॉर्मल घर में इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल होते हैं उनके साथ ये बन जाता है। इट्स अ मस्ट ट्राई रेसिपी। इस विंटर ज़रूर ट्राई करें। बड़ों को, बच्चों को दीजिए और अपने बच्चों को किसी भी किस्म की वैक्सीनेशन और एंटीबायोटिक्स से बचाएं और होम रेमेडीज़ से उनके अंदर से उनको मजबूत कीजिए। ज़रूर ट्राई करें। इफ़ यू विल लाइक दिस रेसिपी, गिव अ थम्स अप टू दिस वीडियो एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स। मेक योर कुकिंग एंड लाइफ easy with me. Take care of yourself.